तीन हमरा हेज होना और ना गाड़ी अगू होना हॉर्नेट बाइक ब्रेक शू चेंज हुआ और ब्रेक शू के बाद सकर कुछ नौका लीकेज करना तो नवा के जुत चुया पूरा सुनुम जरोना नवाटा होना और नवा आड़े नवा के जुत चुया और फाइनल तब गाड़ी रड़ा एहब ठीक करना लहा सकर को बनावा और ना रड़ा दे नोटा नौका तब ब्रेक शू पूरा हेड चाबा तायम और लोहाते ब्रेक बदल तब